सुबह का आसमान गुलाबी नारंगी रंगों से रंगा हुआ है और चारों तरफ हल्की हल्की सुनहरी धूप फैल रही है। तभी एक चमचमाती लाल पीली कार जूम करती हुई निकलती है। स्टीयरिंग पर है शरारती बिल्ली मिन्नी। साथ वाली सीट पर बैठा है उसका सबसे अच्छा दोस्त नटखट कुत्ता भोलू। कार रंग बिरंगी सड़क पर तेजी से दौड़ती है, कभी फूलों से सजी गलियों से, कभी गुब्बारों से भरे पुल के ऊपर से, तो कभी चमचमाते इंद्रधनुष के नीचे से। मिन्नी हंसते हंसते हॉर्न बजाती है और भोलू खिड़की से सिर बाहर निकालकर हवा को महसूस करता है। रास्ते में वे रुकते हैं एक प्यारे गुलाबी पीले रसगुल्ले वाले स्टॉल पर, जहां दुकान की छत पर छोटी छोटी रंगीन लाइटें टिमटिमा रही हैं। रसगुल्ले खाकर दोनों फिर सफर पर निकलते हैं और इस बार वे कैंडीलैंड से गुजरते हैं, जहां पेड़ों पर टॉफियां लटकी हैं, सड़क पर चॉकलेट की धार बह रही है, आसमान में उड़ते हुए लॉलीपॉप के गुब्बारे हैं, कार की चमकती बॉडी धूप में चमचमा रही है। दोनों दोस्त हंसी मस्ती और रोमांच से भरे एक नए सफर की ओर बढ़ते जाते हैं।